नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी को मेरे यूट्यूब चैनल पढ़ ले इंडिया में। आज हम आपको इस वीडियो में जानकारी देंगे विद्युत विभाग में जो 3 पोस्ट है, कमर्शियल असिस्टेंट, इन्फॉर्मेटिक असिस्टेंट और स्टेनोग्राफर, इन तीनों की जो टाइपिंग की डिटेल्स है उसका नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है वेबसाइट पर। इसमें हम आपको बताएंगे सारी जानकारी, तो वीडियो को आप अंत तक देखिए। और एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर से सब्सक्राइब कर ले, आपको ऐसी जानकारी हमारे चैनल पर मिलती रहेगी। तो अब चलते हैं अपन इसके नोटिफिकेशन पर। तो दोस्तों ये है कमर्शियल असिस्टेंट, कनिष्ठ सहायक, वाणिज्यिक सहायक, जिसका जो है टाइपिंग का पैटर्न। तो इसमें जो आप देखिए, आपके पहले हिंदी का होगा। हिंदी में 2 टेस्ट होंगे 10-10 मिनट के। पहले आपका स्पीड टेस्ट होगा और दूसरा एफिशिएंसी टेस्ट होगा। 10 मिनट का स्पीड टेस्ट, 10 मिनट का एफिशिएंसी टेस्ट, दोनों मिला के 50 नंबर का। और सेकंड आपका इंग्लिश का होगा, सेम स्पीड टेस्ट और एफिशिएंसी टेस्ट, दोनों 20 मिनट 10-10 मिनट के, और ये भी 50 नंबर के। इसमें दोस्तों आपको टाइपिंग अच्छी तरीके से करनी है, क्योंकि ये 60% वेटेज रखती है टाइपिंग। आपका पेपर 40% वेटेज का था और ये पेपर जो है 60% का है। तो इसमें अपन नीचे और पढ़ लेते हैं स्पीड टेस्ट कैसे करना है और दक्षता परीक्षण, आपको जो एफिशिएंसी टेस्ट है वो कैसे करना है। तो आपको दोनों भाषाओं में पैराग्राफ को लाइन वाइज प्रदर्शित किया जाएगा, मतलब पैराग्राफ नहीं आएगा, आपको लाइन बाई लाइन करना है टाइपिंग। ये बहुत ही अच्छी डिटेल है। अभ्यर्थियों को जो लाइन वार टाइपिंग करना होगा, और अंग्रेजी में आपको 500 शब्द दिएंगे और हिंदी में आपको 400 शब्द मिलेंगे। और नंबर कैसे मिलेंगे आपको, अंग्रेजी में जैसे आपने 100 शब्द टाइप किए तो 5 अंक निर्धारित होंगे, और हिंदी में प्रत्येक सही शब्द पर 5 अंक निर्धारित होंगे। 100 शब्द आप लिखेंगे 5 अंक मिल जाएंगे, और हिंदी में 80 शब्द लिखेंगे 5 अंक मिल जाएंगे। और जो आपका एफिशिएंसी टेस्ट है, इसके लिए आपको दोनों भाषाओं में स्प्रेडशीट मिलेगी। उसमें आपको आंकड़ों का एंट्री करनी है, डाटा एंट्री, और सूत्र के जैसे आप एक्सेल में करते हैं, जैसे सूत्र लिखते हैं एडिशन करने के लिए, तो एड ब्रैकेट में दोनों का सेल नंबर लिख देते हैं तो उससे ऐड हो जाता है। ऐसे ही आपको एवरेज, परसेंट आदि की गणना करनी है। इसके लिए आपको 25 अंक का टाइम मिलेगा और 10-10 मिनट का टाइम हिंदी और इंग्लिश दोनों में मिलेगा। और अन्य दिशा निर्देश भी पढ़ लेते हैं इसमें। अंग्रेजी के लिए तो जो फेमस फॉन्ट अपने टाइम्स न्यू रोमन, कैलिब्री, इनसे ही होगा। और हिंदी के लिए आपको डेवलेस 10 का यूज करना है, इस पर प्रैक्टिस कर लीजिएगा। इसकी अभी तक डेट नहीं आई है, तो अपन देख लेंगे अभी पूरा नोटिफिकेशन। अभ्यर्थी को चारों प्रश्न पत्रों में दोनों भाषाओं की गति एवं दक्षता परीक्षण की परीक्षा देना अनिवार्य है, अन्यथा वह अनुत्तीर्ण माना जाएगा। मतलब आपको सारे एग्जाम देने हैं तभी आप इसमें उत्तीर्ण माने जाएंगे। ये चारों आप अटेंड करना है आपको, हिंदी इंग्लिश के, तब है। अब अपन सेकंड बात करते हैं सूचना सहायक की। ये तो सेम RSMSB ने जो लिया है लेंगे, मतलब उन्हीं का फॉर्मेट सेम है। हिंदी और अंग्रेजी 15-15 मिनट के, 20 की स्पीड चाहिए। इसमें कोई नंबर नहीं मिलेगा, आपकी वापस वही सेम उसी नंबरों पे कट ऑफ बनेगी आपकी। इनमें देखिए आप, जो अनिवार्य है दोनों करना, और 15 मिनट का समय दिया जाएगा दोनों के लिए, ये ऊपर ही लिखा हुआ है। और अंग्रेजी के लिए प्रचलित फ़ॉन्ट वही टाइम्स न्यू रोमन और कैलिब्री, और हिंदी के लिए डेवलेस 10 का प्रयोग किया जाएगा। तो इसका इतना खास नहीं है, आप बस इसमें प्रैक्टिस का ध्यान रखिए। सूचना सहायक में मेन आपको LDC का तैयारी करनी है, इसमें नंबर है और ये वेटेज भी ज़्यादा रखता है आपके पेपर से। अपन बात कर लेते हैं शॉर्ट हैंड वालों की, शीघ्र लिपिक की, जो स्टेनोग्राफर की है। इसमें क्या होगा, आपको पहले आपको शॉर्ट हैंड करना रहेगा। इसमें 100 की स्पीड मांगी है, ये 10 मिनट तक होगा, और आपका फिर टाइपिंग होगी 70 मिनट तक, टोटल मिला के 100। और फिर सेम इंग्लिश में भी होगा, अथवा है इसमें या तो आप हिंदी कर सकते हो या इंग्लिश, दोनों में से एक कर सकते हो। आपको जिसमें अच्छी स्पीड आती है वो कर सकते हो। अन्य दिशा निर्देश पढ़ लेते हैं इसमें। अंग्रेजी टाइपिंग के लिए प्रचलित फ़ॉन्ट वही टाइम्स न्यू रोमन या फिर कैलिब्री, दोनों में से कोई सा भी सेम होता है सब में टाइपिंग। हिंदी के लिए आपका ये डेवलिस 10 फॉन्ट यूज लिया जाएगा। देखिए, अभी अभ्यर्थी के मूल्यांकन में उनकी मुद्रण संबंधी त्रुटि के लिए अंक काटे जाएंगे। त्रुटि हेतु परिगणितीय काटी पाए सामान्य त्रुटियों की सूची निम्न: गलत वर्ण लिखना, शब्द या अंक लिखना, वर्णों, शब्दों या अंकों को छूटना, ये सब आपको शॉर्ट हैंड में गलतियाँ नहीं करनी है। वर्णों, शब्दों, अंकों या पंक्ति की पुनरावृत्ति करना, विराम चिन्हों का गलत प्रयोग करना या गलत जगह प्रयोग करना, परिच्छेद व शब्द अंतराल में त्रुटि करना, अंग्रेजी में कैपिटल एवं स्मॉल लेटर का गलत प्रयोग करना, हिंदी में मात्राओं का गलत प्रयोग करना। तो दोस्तों, अभी तक इसमें डेट की कोई जानकारी नहीं दी गई है कि कब तक होगा, तो ये जानकारी भी हम आपको इसी चैनल के माध्यम से दे देंगे। तो आप ज़रूर से
इसको सब्सक्राइब कर ले और साथ ही बेल आइकन दबा लें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। और ये वीडियो पसंद आया हो तो ज़रूर से लाइक करें और सभी अपने दोस्तों के साथ ज़रूर से शेयर भी करें। और दोस्तों अभी तक इसमें जो आपकी एग्ज़ाम डेट कब होगी, आपके एडमिट कार्ड कब आएंगे और बैक स्पेस यूज़ कर सकते हैं या नहीं कर सकते, ये सारी जानकारी अभी तक इसमें नहीं दी गई है। कि आप ट्विटर पे या तो आरजी सर को ट्वीट करके पूछ सकते हैं या फिर इसी चैनल को सब्सक्राइब कर ले। जब भी जानकारी आएंगी हम आपको ज़रूर से वीडियो के माध्यम से बताएंगे, तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद दोस्तों, बहुत बहुत।